का वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा लास्ट वीडियो में पूछा गया क्वेश्चन। लास्ट वीडियो का क्वेश्चन था ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है। तो ये मनाया जाता है 16 सितंबर को। ये मनाना आरंभ हुआ था 1994 से हम ओजोन परत संरक्षण दिवस मना रहे हैं। ओजोन परत से क्वेश्चन आता है ओजोन परत कौन से मंडल में स्थित है। तो ये स्थित है समताप मंडल में। यहाँ पर ऑप्शन ए दिया गया 14 सितंबर। तो 14 सितंबर को मनाया जाता है राष्ट्रीय हिंदी दिवस। हिंदी दिवस क्यों मनाया जाता है? तो 14 सितंबर 1949 को संविधान में हिंदी को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया था। तो तभी से इसे 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। इसका वर्णन है अनुच्छेद 343 में। और अगर पूछ ले विश्व हिंदी दिवस कब मनाते हैं, तो विश्व हिंदी दिवस मनाते हैं 10 जनवरी को। 10 जनवरी 1975 को पहला विश्व हिंदी सम्मेलन आयोजित हुआ था नागपुर में विश्व में हिंदी के प्रचार प्रसार के लिए। इसीलिए 10 जनवरी को मनाते हैं विश्व हिंदी दिवस और 14 सितंबर को मनाते हैं राष्ट्रीय हिंदी दिवस। और यहाँ ऑप्शन भी है 16 अक्टूबर। तो 16 अक्टूबर को मनाते हैं विश्व खाद्य दिवस। तो इतनी जानकारी आपको इस क्वेश्चन से मिल जाती है। अब चलते हैं आज की वीडियो के फर्स्ट क्वेश्चन पे। आज की वीडियो का फर्स्ट क्वेश्चन है विश्व का सबसे पुराना भाप इंजन जो अभी भी चालू हालत में है कौन सा है? तो वो है फेयरी क्यून। फेयरी क्यून विश्व का सबसे पुराना भाप इंजन है जो अभी भी चालू हालत में है। इसे गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज किया गया है। 13 जनवरी 1998 को गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में सबसे पुराना कार्यरत इंजन के रूप में इसे दर्ज किया गया है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय रेल मार्ग का कुल कितने प्रतिशत विद्युतीकरण है? तो यह है 30%। अब क्वेश्चन बन जाता है कि भारत की पहली ट्रेन जो विद्युत से चली थी तो वो थी डेक्कन क्वीन। डेक्कन क्वीन सबसे पहले विद्युत से चलने वाली ट्रेन थी। डेक्कन क्वीन से क्वेश्चन बन जाता है डेक्कन क्वीन में ही सबसे पहले महिलाओं के लिए अलग से कोच जोड़ा गया था। इतनी जानकारी आपको इस क्वेश्चन से मिल जाती है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत का पश्चिमतम रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो वो है ओखा। ये तो हो गया भारत का पश्चिमतम रेलवे स्टेशन। कभी कभी पूछ लेते हैं भारत का पश्चिमतम बिंदु कौन सा है? तो वो है सर क्रीक जो है गुजरात में। और भारत का दक्षिणतम बिंदु तो एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है तो वो है इंदिरा पॉइंट जो है निकोबार द्वीप समूह में। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है भारतीय रेलवे में प्रतिदिन कितनी ट्रेनें चलती हैं? तो भारतीय रेलवे में प्रतिदिन चलती हैं 11,000 ट्रेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है एशिया का सबसे बड़ा रेल म्यूजियम कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है दिल्ली में जो भारत में है और एशिया का सबसे बड़ा रेल म्यूजियम। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्वाधिक बार रेल बजट किसने प्रस्तुत किया? तो ये क्या है बाबू जगजीवन राम ने। बाबू जगजीवन राम कैबिनेट में 32 वर्ष तक मंत्री रहे थे। जो सबसे ज्यादा समय तक मंत्री रहने वाले व्यक्ति थे बाबू जगजीवन राम। और ये रेल मंत्री रहे थे 1956 से 1962 तक। और इन्होंने जब ये रेल मंत्री बने तो पहले 5 सालों में रेल का किराया 1 रुपए भी नहीं बढ़ने दिया था। और बाबू जगजीवन राम की ही पुत्री हैं मीरा कुमार जो लोकसभा की प्रथम महिला अध्यक्ष बनी थी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है किसके वेतन पर आयकर नहीं लगता है? तो राष्ट्रपति के वेतन पर कोई भी टैक्स नहीं लगता है। राष्ट्रपति का वेतन टैक्स फ्री होता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जिंदा पीर के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये जाना जाता है औरंगजेब को। औरंगजेब से एक बार एग्जाम में क्वेश्चन बना है कि औरंगजेब का अर्थ क्या होता है। ये पीसीएस के एग्जाम में क्वेश्चन आया है औरंगजेब का अर्थ क्या होता है? तो वो अर्थ होता है विश्व विजेता औरंगजेब का। अब औरंगजेब का कार्यकाल आपको बता देते हैं 1658 से लेके 1707 तक इसने भारत पे शासन किया था। ये छठा मुगल शासन था, छठवां मुगल शासक था औरंगजेब। ये पुत्र था शाहजहां और मुमताज का। और औरंगजेब का मकबरा कहाँ पे ये पूछ ले तो इसका मकबरा है महाराष्ट्र के खुलदाबाद में। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी लॉर्ड वेलेजली ने। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई थी और कहां पे हुई थी? ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बनती। तो फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना हुई थी 10 जुलाई 1800 में और इसकी स्थापना हुई थी कलकत्ता में। ये 3 क्वेश्चन यहाँ पे तैयार हो जाते हैं आपके। फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की थी? लॉर्ड वेलेजली ने। कब की थी? 10 जुलाई 1800 को। और कहां पे की थी? तो कोलकाता में। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत की संसद किन से मिलकर बनती है? तो ये बनती है राज्यसभा, लोकसभा और भारत के राष्ट्रपति से मिलकर। अब आपको बता देते हैं राज्यसभा के बारे में। राज्यसभा में टोटल सीटें हैं 245
राज्यसभा में भारत का राष्ट्रपति कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? तो वो कर सकता है 12 सदस्यों को मनोनीत। राज्यसभा एक उच्च सदन और अस्थायी सदन है। इसके सदस्यों का कार्यकाल होता है 6 वर्ष का। और इस राज्यसभा के वर्तमान अध्यक्ष हैं श्री वेंकैया नायडू। और लोकसभा पे आते हैं। लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल होता है 5 वर्ष। इसकी वर्तमान अध्यक्ष हैं सुमित्रा महाजन। और लोकसभा में टोटल सीट है 545। और लोकसभा में राष्ट्रपति 2 सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। अब राष्ट्रपति पर आते हैं। राष्ट्रपति से क्वेश्चन बन जाता है कि भारत की तीनों सेनाओं का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है? तो वो होता है राष्ट्रपति। और राष्ट्रपति का कार्यकाल भारत में होता है 5 वर्ष का। वर्तमान में राष्ट्रपति हैं श्री रामनाथ कोविंद। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है टीपू सुल्तान की मृत्यु कहां पर हुई थी? तो ये हुई थी श्रीरंगपट्टनम में। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले टीपू सुल्तान की राजधानी कौन सी थी? तो राजधानी भी टीपू सुल्तान की थी श्रीरंगपट्टनम। और टीपू सुल्तान से क्वेश्चन बनता है कि मैसूर का टाइगर किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है टीपू सुल्तान को। और टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई थी 4 मई 1799 में। इतनी जानकारी आपको इस क्वेश्चन से मिल जाती है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 29 राज्य व 7 केंद्र शासित प्रदेश का उल्लेख संविधान की कौन सी अनुसूची में है? तो यह है प्रथम अनुसूची में। भाग 1 के प्रथम अनुसूची में है भारत के 29 राज्य व 7 केंद्र शासित प्रदेशों का उल्लेख। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्तमान में दिल्ली के उपराज्यपाल कौन है? तो ये है अनिल बैजल। वर्तमान समय में भारत के 3 केंद्र शासित प्रदेशों में उपराज्यपाल सर्वोच्च अधिकारी हैं। पहले दिल्ली, दूसरे पौंडीचेरी और तीसरे अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। और दिल्ली के पहले उपराज्यपाल कौन थे? तो वो थे आदित्यनाथ झा, जो बने थे 7 नवंबर 1966 को। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है माई लाइफ एंड वर्क पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये है हेनरी फोर्ड। ये हेनरी फोर्ड अमेरिका के हैं। ये अमेरिका के एक उद्योगपति हैं। इनकी ऑटोबायोग्राफी है माई लाइफ एंड वर्क। हेनरी फोर्ड ने फोर्ड मोटर जो थी उसकी स्थापना की थी। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वह है कछुआ प्रजाति, जिसे विश्व की सबसे लंबी समय तक जीवित प्रजाति माना जाता है। यहाँ टाइपिंग मिस्टेक है, जानवर प्रजाति कर दिया गया, जीवित जानवर प्रजाति माना जाता है, ये होगा। तो वो प्रजाति है एल्डाब्रा कछुआ। एल्डाब्रा कछुआ 200 वर्षों से भी अधिक समय तक जीवित रहता है। ये अफ्रीका की सेशेल्स में पाया जाता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व में एक ही समय में एक ही स्थान पर योग करने वाले लोगों की सबसे बड़ी संख्या का रिकॉर्ड किस शहर में बना? तो ये बना है कोटा में। कोटा है राजस्थान में। कोटा में 1,60,000 लोगों ने एक ही समय में एक ही स्थान पर योग किया है। तो ये एक रिकॉर्ड बना है जिसे गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी दर्ज किया गया है। ये कब बना? ये बना है विश्व अंतर्राष्ट्रीय दिवस पर 21 जून को। ये आपका करंट का क्वेश्चन है, इसे आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वह शहर जहां भारत की प्रथम महिला सुरक्षा संबंधी सेंट्रल फॉरेंसिक साइंस लैब की स्थापना की गई? तो वो है चंडीगढ़। चंडीगढ़ के बारे में आपको पता होना चाहिए। चंडीगढ़ भारत के 2 राज्यों की राजधानी है, एक पंजाब और एक हरियाणा। दोनों की राजधानी है चंडीगढ़। और चंडीगढ़ स्वयं में एक केंद्र शासित प्रदेश भी है। यहां पर की गई है सेंट्रल फॉरेंसिक साइंस लैब की स्थापना। ये की गई है 1 जून 2018 को। इस लैब का मेनली पर्पज है महिलाओं को सुरक्षा प्रदान करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूटीआई बैंक का वर्तमान नाम क्या है? तो यूटीआई बैंक का वर्तमान नाम है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक की स्थापना की गई थी 1993 में यूटीआई बैंक के नाम से। यहाँ एक्सिस बैंक से क्वेश्चन बन जाते हैं कि एक्सिस बैंक की सीईओ कौन है? तो सीईओ है वर्तमान में शिखा शर्मा। और एक्सिस बैंक की ब्रांड एम्बेसडर कौन है ये पूछ ले तो वो है दीपिका पादुकोण। और एक्सिस बैंक की टैगलाइन भी एग्जाम में पूछी गई तो वो है बढ़ती का नाम जिंदगी। इतनी जानकारी आपको एक्सिस बैंक के बारे में होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा सेबी का पूर्ण रूप क्या है? तो सेबी का पूर्ण रूप है सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज बोर्ड ऑफ इंडिया, जिसे हिंदी में कहते हैं भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। इसकी स्थापना हुई थी 1988 में और संवैधानिक रूप से सेबी को दर्जा प्राप्त हुआ था 1992 में। सेबी के वर्तमान में अध्यक्ष हैं अजय त्यागी और इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। इतनी जानकारी आपको सेबी के बारे में होनी चाहिए। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत कब हुई? तो ये हुई 22 जनवरी 2015 को। 22 जनवरी 2015 को हरियाणा के पानीपत जिले में
बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत की प्रधानमंत्री मोदी ने। और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के ब्रांड एम्बेसडर पूछ लेते हैं, तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की ब्रांड एम्बेसडर हैं माधुरी दीक्षित। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रस्ट किस फसल पर होने वाला रोग है? तो ये है गेहूं पर। आपने देखा होगा गेहूं के पत्ते काले काले रंग के हो जाते हैं, तो वो गेहूं पर रस्ट रोग हो जाता है। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजाजी टाइगर रिजर्व कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है उत्तराखंड में। उत्तराखंड, ये आप मैप में देख रहे हैं, ये है उत्तराखंड। उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से अलग हुआ 9 जनवरी 2000 को। 9 जनवरी 2000 को उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से अलग होकर 27वां स्वतंत्र राज्य बना, जिसकी राजधानी बनी देहरादून, और उत्तराखंड का सबसे बड़ा शहर भी है देहरादून। उत्तराखंड की राजभाषा है हिंदी और संस्कृत। उत्तराखंड के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, और उत्तराखंड के राज्यपाल हैं कृष्णकांत पॉल। और उत्तराखंड में राज्यसभा की टोटल सीटें 3 और लोकसभा की टोटल सीटें 5। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैकल्पिक ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत कौन सा है? तो ये है सौर ऊर्जा। सौर ऊर्जा से क्वेश्चन बनता है कि ऊर्जा का ऐसा कौन सा स्रोत है जिससे बिल्कुल भी प्रदूषण नहीं होता? तो वो है सौर ऊर्जा। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लावनी मुख्यतः कहाँ का नृत्य है? तो ये है महाराष्ट्र का। महाराष्ट्र का गठन हुआ था 1 मई 1960 को। ये जो आप मैप में देख रहे हैं, ये है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की राजधानी है मुंबई, और महाराष्ट्र के वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं देवेंद्र सिंह फडणवीस, और महाराष्ट्र के राज्यपाल हैं विद्यासागर राव, और महाराष्ट्र की राजभाषा है मराठी। इतनी जानकारी आपको महाराष्ट्र के बारे में होनी चाहिए। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रवासीय भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 9 जनवरी को। अब आपको मालूम होना चाहिए 9 जनवरी को ही क्यों मनाया जाता है। तो 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से 21 वर्ष बाद भारत लौटे थे, तो उसी के उपलक्ष्य में 9 जनवरी को मनाया जाता है प्रवासी भारतीय दिवस। और भारत 2018 का प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया गया था? ये 14वां प्रवासी भारतीय दिवस मनाया गया था बंगलुरु में 7 जनवरी से 9 जनवरी तक 2018 को। और 2019 का प्रवासी भारतीय दिवस कौन से नंबर का होगा? वो होगा 15वें नंबर का, जो मनाया जाएगा 21 जनवरी से 23 जनवरी तक 2019 में, जो मनाया जाएगा वाराणसी में, जिसका उद्घाटन करेंगे भारत के प्रधानमंत्री मोदी और मॉरिशस के प्रधानमंत्री पी जगन्नाथ। इतनी जानकारी आपको इस क्वेश्चन से हो जाती है। अब आपके लिए एक क्वेश्चन, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन है, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कहां पर की गई? इसके ये 4 ऑप्शन दिए गए, आपको इनमें से इसका आंसर बताना है। इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पे डेली प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पोस्ट करते हैं। आप फेसबुक पे नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो ये था रेलवे के लिए जीके का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें। आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड ग्रुप है फेसबुक या व्हाट्सएप पे, उन सभी ग्रुप्स में आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बराबर में बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।